अस्सलाम वालेकुम। मैं कॉनन ब्यूटी सैलून से आज आपके साथ एक डमी शेयर कर रही हूँ जो रियल हेयर की डमी है 100%। इसमें कोई सिंथेटिक हेयर मिक्स नहीं है। तो आइए आपको इसकी लेंथ चेक कराते हैं और दिए गए नंबर पे आप ऑर्डर अपना बुक करा सकते हैं। देखें वॉल्यूम बहुत अच्छा है, छिदरी छिदरी सी जैसे बिल्कुल हल्के हल्के बाल होते हैं, स्कैल्प दिख रहा होता है, ऐसी कुछ भी इसके अंदर सीन नहीं है। वॉल्यूम आपको अच्छा मिलेगा। लेकिन जब बात हो रही है कि रियल हेयर फिर सेंसिटिव भी होते हैं। और इसके साथ आपको ये एक स्टैंड मिलेगा छोटा, और यहाँ पर इसे हम कट डाउन करके दिखा रहे हैं। इसी तरह इसमें हीट होती है, जैसे कि मैंने इसमें टॉवल लगा दिया था, क्योंकि बॉडी की हीट तो इसको डमी को नहीं मिल सकती है, तो डमी है तो मैंने टॉवल इस पे ढक दिया। और इसी तरह ये फॉयल जो है गर्म हो रहे हैं। और ये देखें, अब मैं इसको ओपन करके भी दिखाऊंगी आपको। जैसे वो होता है कि भाई क्या ये कट डाउन करेगी या नहीं करेगी। अगर सिंथेटिक हेयर मिक्स होते हैं तो फिर कहीं कलर चढ़ता है, कहीं कट डाउन होता है, कहीं नहीं होता। तो यहाँ देखें बहुत अच्छा कट डाउन हमें मिल गया है। और यहाँ मैंने कुछ चंक्स करे हैं ताकि मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ इसका रिज़ल्ट। तो इसका आफ्टर रिज़ल्ट जब हमने इस पर कलर दिया तो बड़ा अच्छा कलर आया है। और इस डमी पे आप ब्लो ड्राई सीख सकते हैं, मशीनरी का सारा वर्क सीख सकते हैं। लेकिन जब बात आ रही है मशीनरी का टेम्परेचर थोड़ा आपने कम रखना है, चाहे वो ब्लो ड्राई करते हुए, और आपने सीरम लगा के काम करना है। सीरम जब आप कलर कर रहे हो ख़ास तौर पे स्पेशली, क्योंकि कट डाउन होता है जब, तो बाल हमारा रियल में भी बड़ा नाजुक हो जाता है उसमें कहते हैं। और वो गुच्छे के गुच्छे उतर रहे होते हैं उस वक़्त भी, तो वो तो क्लाइंट होता है हम लोग उस वक़्त। लेकिन ये डमी है तो हमें इस पे एहतियात के साथ एफ्रो कॉम से आपने काम करना है। मैंने सीरम लगा के इसको कॉम करा है, लेकिन मैंने थोड़ी देर छोड़ दिया था। सीरम कोई सा भी जो ऑयल वाला सीरम होता है वो हम अच्छे से लगाते हैं हमेशा। और ये देखिए मास्क भी अप्लाई करा है मैंने इसको वॉश करने के बाद, और मैंने इसको ऐसे ही रख दिया ताकि थोड़ा सा, क्योंकि हम गीले में बहुत ज़्यादा इसको नोचने लगेंगे बहुत ज़्यादा, तो फिर क्या होगा, हेयर फॉलिंग होगी। फिर ये होगा मैम आपने तो हेयर फॉलिंग वाली दे दी, ये इसके तो हेयर फॉलिंग देखें जब हम कट डाउन करते हैं उसके बाद फिर भी रहती है थोड़ी। अगर हम उस पर बहुत ही मुश्किल से हम क्या कहते हैं कॉम ज़बरदस्ती कर रहे होते हैं, तो ये इसमें ये चीज़ है कि आपने सीरम लगा के काम करना है ताकि जो है आपकी डमी लॉन्ग लास्टिंग चले और एहतियात के साथ चले। ये नहीं आपने बड़ा वाला लोहे वाला ब्रश लेके इस पे शुरू हो गए। एफ्रोकॉम से आपने काम करना है, डमी की एहतियात है ये सारी। और ताकि मैंने भी इसी तरह काम करा है और बड़ा अच्छा सा इस पर रिज़ल्ट आ गया मुझे। सारे जितने भी मैंने थोड़े थोड़े से चंक्स करे ताकि आप लोगों को दिखा सकूं, तो आप ये इस तरह से देख सकते हैं। और यहाँ मैं थोड़ा ब्लो ड्राई आपको दिखा रही हूँ। यहाँ मैं आपको ब्लो ड्राई दिखा रही हूँ कि बाकायदा सीरम लगा के फिर उसके बाद मैंने इसको इस तरह से हल्के हाथ से मैंने, और टेम्परेचर मैंने इसका लो रखा है, बहुत ज़्यादा मैंने टेम्परेचर पे नहीं इसको काम कर रही हूँ। मैम क्या ये जल जाएगी? नहीं, जलने का देखें हर चीज़ का एक होता है। आप बहुत ज़्यादा रियल हेयर पर भी काम करेंगे तो वो थोड़े से बर्न होने लगते हैं। तो अगर ये रियल हेयर है तो ये बर्न नहीं होंगे, नहीं नहीं, ऐसी कोई सीन नहीं है। देखें मशीनरी का आप सारा अच्छे से वर्क कर सकते हैं इस पर। जिन बच्चियों को होता है कि हम स्ट्रेटनर से कर्ल सीखें और या ब्लो ड्राई सीखें, तो जो मेरी शोल्डर वाली डमी है वो स्टाइलिंग की डमी है। और जो बच्चियां जैसे चाहती हैं कि हम स्ट्रेटनर से कर्ल्स करें, हमें कलर के लिए डमी चाहिए, तो दिए गए नंबर पे आपने रब्ता करना है और अपना ऑर्डर बुक कराना है। सारी डिटेल और मिल जाएगी। लेकिन आपने इनबॉक्स में आके मुझसे क्वेश्चन नहीं करना, क्योंकि अगर ये डमी ये आप प्राइस में वहाँ बता दूँगी 1 साल बाद आप देखते हैं तो फिर वो रेट तो आगे बढ़ चुके होंगे, तो इसलिए बेफजूल है कि आप वहाँ जाके कमेंट करें। बस हाँ ये बताएं आपको कैसी लगी, और बहुत जल्द मैं आपके साथ नई वीडियो के साथ शेयर करूँगी फिर एक नई वीडियो। तो मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।